तोता और मोर। घने सरसब्ज जंगल में जहां दरख्त सरगोशियां करते और रंग बरंगे फूल खुलते, दो बहुत मुख्तलिफ परिंदे रहते थे, पाबिल्लो तोता और प्रिया मोर। पाबिल्लो एक बातूनी छोटा तोता था जिसके परों का रंग हरे जंगल जैसा था। इसे आवाज़ें नकल करना बहुत पसंद था, चाहे वो पत्तों की सरसराहट हो या बंदरों की हंसी। दूसरी तरफ प्रिया एक शानदार मोरनी थी जिसकी दम के पर कौस व कज़ा की तरह चमकते थे। वो दरिया के किनारे शान से चलती और जंगल के तमाम जानवर इसे रश्क भरी नज़रों से देखते। एक दिन पाबिल्लो ने प्रिया को अपने चमकदार परों को संवारते देखा और अफसोस से कहा, काश मेरे पास भी तुम्हारे जैसे खूबसूरत रंग होते। प्रिया ने मुस्करा कर कहा, और काश मैं तुम्हारी तरह बोल सकती। तुम्हारी आवाज़ सबको खुश कर देती है। पाबिल्लो ने खुशी से पर फड़फड़ाए। तो फिर हम एक दूसरे की मदद करते हैं। मैं तुम्हें बात करना सिखाऊंगा और तुम मुझे शान से चलना। यूं उनके सबक शुरू हो गए। पाबिल्लो ने प्रिया की तरह नरमी से चलने की कोशिश की, मगर वो बार बार अपना तवाज़ुन खो बैठता। दूसरी तरफ प्रिया ने पाबिल्लो की तरह लफ्ज़ दोहराने की कोशिश की, मगर सिर्फ अजीब सी आवाज़ें निकाल सकी। वो अपनी नाकामियों पर हंसते मगर हिम्मत न हारते। एक शाम जब सूरज मगरिब में डूब रहा था, कुछ शिकारी जंगल में दाखिल हुए। उन्होंने प्रिया के हुसैनपुरों को देखा और इसे पकड़ने की कोशिश की। खौफजदा होकर प्रिया ने पर फड़फड़ाए मगर बच ना सकी। पाबिल्लो ने फौरन एक तरकीब सोची। वो एक ऊंची शाख पर जा बैठा और इंसानी आवाज में जोर से बोला, राको, इसे छोड़ दो। शिकारी हैरान हो गए और इधर अलिफादेर देखने लगे जैसे कोई उन्हें देख रहा हो। इस मौका का फायदा उठाते हुए प्रिया तेजी से झाड़ियों में छप गई। जब वो महफूज जगह पहुंचे तो प्रिया ने शुक्रगुजारी से पाबिल्लो की तरफ देखा। तुम्हारी आवाज ने मुझे बचा लिया। तुम्हारे परों में मेरे जैसे रंग नहीं, मगर तुम्हारा हुनर कहीं ज्यादा कीमती है। पाबिल्लो ने मुस्कुराते हुए कहा, और तुमने मुझे सिखाया कि खूबसूरती सिर्फ रंगों में नहीं बल्कि खुद एतमादी में भी है। इस दिन के बाद वो एक दूसरे से हसद करना छोड़कर अपनी खूबियों को मनाने लगे और यूं जंगल के बीचों बीच तोता और मोर सबसे अच्छे दोस्त बन गए। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस को कभी ना छोड़ें।